राम राम भाई सारे ने। मेरा नाम है विकास अनेरा। अगर तार है लैपटॉप में है विंडो 10 या 11 और ताम हो रहे उसका दुखी और दुकानदार कने जाओ तो दुकानदार कहे कि नया लैपटॉप ले लो, मगर तुम तारा लैपटॉप नहीं बदलना चाहते तो तार दे एक बहुत आसान तरीका बताऊंगा। जमा साधारण सा काम है कि उस हार्ड डिस्क ने बाहर निकाल के उसमें लगा लेता हूँ एसएसडी, और हार्ड डिस्क की एक 500 रुपया की केसिंग लगा लो तो आपका लैपटॉप बहुत अच्छा चलेगा। उसका पीछे रीजन ये है कि आपकी एसएसडी की स्पीड करीब 3 या 4 गुना फास्ट हो गया है। मगर एक बात जो आपने ध्यान रखनी है एसएसडी इंस्टॉल करते टाइम, कि अगर आपका एसएसडी में कोई भी डाटा डिलीट हो गया तो बोल सी हो कि वो रिकवर होगा, तो टाइम टू टाइम आप बैकअप लेंदे हो। और आशा करता हूँ तुमने वीडियो अच्छी लगी होगी, तो ज़रूर आप आपकी कमेंट करके आपके रिव्यू के बारे में बता सकते हो, या तारा कोई क्वेश्चन हो तो हम मेरे से पूछ को। धन्यवाद।